हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका प्रोडक्ट जानकारी पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले LG 6.5 kg 5 स्टार स्मार्ट इन्वर्टर फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन के बारे में, जो एट प्रेजेंट आपको अमेजन पर मिल जाएगी 16,239 रुपीज़ में। अब आते हैं इसके फीचर्स पर। तो सबसे पहले इसकी कैपेसिटी के बारे में तो मैं आपको बता चुका हूँ। दैट्स कैपेसिटीज ऑफ 6.5 kg दैट इज सूटेबल फॉर बैचलर्स एज वेल एज कपल्स। इसके साथ ही इसकी वॉश प्रोग्राम्स की बात करें तो इसमें वॉश प्रोग्राम्स प्रोवाइड है नॉर्मल की, प्री वॉश प्लस नॉर्मल की, gentle that can be used for woolen clothes as well as sari। इसके अलावा क्विक वॉश और स्ट्रॉन्ग that can be used for jeans और टब क्लीन या एक्वा रिजर्व भी प्रोवाइड है। वहीं इसके स्पिन की बात करें तो 780 RPM पे इसके स्पिन काम करती है। तो 780 RPM इज ऑल्सो गुड स्पीड, जिस वजह से कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। मुझे इस वॉशिंग मशीन में दो चीज़ बहुत अच्छी लगी। फर्स्ट है स्मार्ट इन्वर्टर टेक्नोलॉजी, जिस वजह से एनर्जी एफिशिएंसी काफ़ी ज़्यादा है ये वॉशिंग मशीन। इसे 5 स्टार्स रेटिंग भी मिली हुई है। एंड सेकेंड इज़ वॉशिंग मशीन आप परचेज करते हो तो आपको एक एंटी रैट कवर मिल रही है। तो रैट वगैरह अगर घुस जाता है तो वायर वगैरह काटने की चांसेस रहती है। तो इन सच केस या एंटी रैट कवर दिया गया है, तो इस वजह से रैट वगैरह नहीं घुस पाएगा इस वॉशिंग मशीन में। लास्टली इस वॉशिंग मशीन पे आपको 2 ईयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिल रही है एंड 10 ईयर्स की वारंटी मिल रही है इसकी मोटर पर। सो इफ़ यू फाइंड कि ये वॉशिंग मशीन आपके लिए यूजफुल है और आप परचेज करना चाहते हो तो आप अमेजन से परचेज कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। इसके अलावा और भी सिमिलर टाइप वॉशिंग मशीन्स के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे आपको और भी चॉइस मिल सके। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कुछ सवाल को कमेंट करें और लगातार ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।